हेलो दोस्तों। तो आज मैं आई हूँ एक नई वीडियो के साथ। तो आज की वीडियो में मैं बनाने जा रही हूँ मैं छोटकी मछली। तो छोटकी मछली भी नहीं है, मैंने बीच वाला मछली है, न बड़ा है न छोटा है, बीच वाला है। तो ये आज मैं ले ली 1 किलो मछली। 1 किलो मछली ले ली। अब इसको मैं चलती हूँ शुरू करने बनाना। पहले इसको काट के साफ करूँगी। तो देखते रहिए, मैं बनाना शुरू करती हूँ। इस तरीक़ा से इसको हम सबके साफ कर लेंगे। ये सारे इसका काट के हटा देंगे। मुंडी नहीं निकालूंगी, मुंडी तो रहेगा साबुत इसी में। इसको इस पर कट लगा देंगे। कट लगा के सारे के अंदर के निकाल के साफ कर लेंगे इस तरीक़े से। तो यही हिस्सा के काट देंगे, ऐसा हटा दूँगी। बीच में सबके कट लगा दूँगी। कट लगा के सब ये के करके सारे के हम इसी तरीक़े से साफ करेंगे। आप चाहे तो इसको 2 टुकड़ा में भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसको साबुत साबुत रखूँगी। इस तरीक़े से अंदर के सारे खींच लेंगे। अंदर तक साफ हो गया। तरीक़े से सब अंदर के निकाल देंगे। इसमें मसाला अंदर तक जाएगा, साफ भी हो जाएगा। इसमें मसाला भी अंदर तक चला जाएगा। देखिए, मैं इस तरीक़े से सारे के साफ कर ली। अब 2-3 पीस और बचा है, इसको भी मैं साफ कर लेती हूँ। सारे के साफ कर ली। थोड़ा बनाने में तो मेहनत लगता है, काट छाँट करने में, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी लगता है। इस तरीक़े से साफ सारे के हम कर ली। साफ करने में देखिए कितना अच्छा सब लग रहा है। और ताज़ी मछली है। 1 पीस और बच गया है मेरा। इस तरीक़े से निकाल दीजिएगा साफ करके, जब भी बनाइएगा। जब भी मुंडी तो रहेगा, मुंडी छोटा मुंडी है, ये में मुंडी के कोई पंगा नहीं है। ये में से इसे हाथ लगा के सब ऐसे खींच दीजिएगा। ये तो हाथ फिसल रहा है। गांव में हम लोग बनाती हूँ तो उपले के राख लगा के हाथ में बनाती होगी, छहले नहीं, ऐसे फिसल रहा है। देख लीजिए, ये सारे में मसाला अंदर घुसेगा, सारे में मसाला घुसेगा। सबके काट लगा दीजिए। अब इसको सबसे पहले मैं धो लेती हूँ। अब इसको थोड़ा बड़ा बर्तन में रख लेती हूँ धोने के लिए। ये तो धोने में सही होगा बड़ा बर्तन में। इस तरीक़े से 2-3 पानी में धोऊंगी, क्योंकि जब तक साफ़ न हो जाए ढंग से, जब तक कि धोऊंगी 2 पानी से हो 4 पानी से हो, जब तक साफ़ अच्छी तरह ना हो जाए, जब तक इसको मैं साफ़ करूंगी। और पानी आ रहा है गंदा। 1-2 पानी में ऐसे पसा दूंगी इस तरीके।
चोइटा तो है नहीं इसमें, चिकना मछली है। ये होता ना कि ये चोइटा रहता है, ऐसा छुड़ाना पड़ता है, इसमें नहीं है, सब साफ है, चिकना है। इस तरीके से सारे धोने के बाद कितना अच्छा लगता है, साफ सुथरा। अब एक एक करके निकालूंगी इस तरीके से, पानी गार गार के। देखिए साफ हो गया कितना अच्छा। इसी तरीक़ा से आप बना के साफ करिएगा। यहाँ पर मसाले में हमने ले ली हूँ लहसुन 2 ढेरी और 10 से 12 लाल मिर्च है, और यहाँ सरसों है और हल्दी पाउडर है। तो सबसे पहले लहसुन के मैं फोड़ के पीस लूँगी इस तरीक़े से। ऐसे मैं डाल दूँगी मिक्सर में। इसमें जो हल्दी पाउडर है, हल्दी पाउडर भी इसी में डाल दूँगी। इसमें थोड़ा सा मैं पानी डालूँगी। इसको सबसे पहले मैं पेस्ट बना लूँगी। ऐसे खोल के देख लेती हूँ। थोड़ी सा और पानी डालूँगी इसमें, फिर थोड़ा सा पीसूँगी। देखिए हल्दी लहसुन के पेस्ट तैयार है। ये सारे इसे मैं डाल दूँगी। ये थोड़ा सा बचेगा ही मसाला में चला जाएगा। अब इसको साइड में रख देती हूँ। अब इसमें 1 चम्मच नमक डाल देती हूँ और इसको मैं मिक्स कर लूँगी। ताकि सब में लहसुन, हल्दी और नमक तीनों मिक्स हो जाए। अंदर तक इसको जो कट लगाई हूँ ये सारा में जाएगा मसाले इस तरीक़े से। यहाँ पर हमने गैस जला लिया और उसके बाद धर दी कढ़ाई। अब कढ़ाई के इंतज़ार कर रही हूँ गर्म होने के। और इसमें डालूँगी सरसों के तेल। और तेल मेरा गर्म हो गया अच्छी तरह। एक डाल के पहले देखती हूँ, तेल गर्म हो गया मेरा अच्छी तरह। इस तरीके से एक एक पीस करके इसमें डाल दूँगी। सबसे पहले इसको फ्राई करके मुझे निकालना है। इतना ही डालूंगी। इसको मैं ढक देती हूँ, क्योंकि मैं तो खोल के नहीं डालती हूँ। इसको खोल के हम देख लेती हूँ मछली मेरा। तो देखिए कितना अच्छा फ्राई हो गया। तो इसको मैं निकाल लेती हूँ। और इसी तरीक़ा से सारे मछली के मैं फ्राई कर लूँगी। देखिए एक भी मछली मेरा नहीं टूटा है। ये देखिए कितना अच्छा करक करक फ्राई हो गया है। इसी तरीक़ा से मैं सारे के फ्राई कर लूँगी। तलने में 1-2 मछलियाँ तो टूट गई है, थोड़ा बहुत टूट ही जाता है, लेकिन फ्राई इतनी अच्छी हुई है कि टूटा हुआ के भी टेस्ट अच्छी आएगी। गजब के टेस्ट आती है। इसमें तो मेरा थोड़ा सा फ्राई करिए, थोड़ा सा तेल बचा हुआ है। थोड़ा सा तेल इसमें और मैं डाल देती हूँ मसाला भूनने के लिए। थोड़ा सा डालूँगी मैं सरसों फोरन के लिए। अब इसको पटपटाने तक इंतज़ार करूँगी, थोड़ा सा चटक जाए। इसमें जो आपको मैं मसाला दिखाई हुई, टमाटर और सरसों मिर्चा के जो पीस के रखी थी, अब इसको मैं इसी में डालूँगी। इसमें मैं डालूँगी स्वाद अनुसार नमक। तो इसको मैं अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। और मसाला जब तक मैं भूनूँगी, जब तक मसाले से तेल अलग छोड़ न दे। मसाले में बस दूसरा कुछ नहीं डालती मैं, सरसों, मिर्चा, लहसुन, और बहुत आदमी धनिया डालते हैं, गोल मिर्च डालते हैं, जीरा डालते हैं। मैं ऐसा कुछ नहीं डालती हूँ। बस सरसों, मिर्चा, लहसुन, हल्दी, इतना ही मसाला मैं डालती हूँ।
इसी में मछली बनाती हूँ। इतनी टेस्ट आती है मछली की, इतना टेस्टी बनती है, तो गजब के टेस्ट लगता है। छोटा भी मछली नहीं ज़्यादा है ना बड़ा है, तो इसलिए ना इसमें मैं रस लगाऊंगी और ना एकदम से सूखा बनाऊंगी। थोड़ा सा सदबद रखूंगी, ना सूखा रहेगा ना तरी रहेगा, थोड़ा सा सदबद रहेगा, इसलिए मैं थोड़ा मसाला डाली हूँ। अगर आपको तरी लगा के खाना हो तो थोड़ा ज़्यादा ही मसाला बढ़ा सकते हैं। इसमें मैं डालूंगी 1 कप पानी। अब इसको मैं अच्छी तरह मिक्स कर दूंगी। अब इसी के साथ जो मैं मछली फ्राई करके रखी हूँ इसे मैं डाल दूंगी। आधी कप और पानी डालूंगी मैं इसमें, बस इतना ही। अब इसको थोड़ा सा मैं हिला दूंगी इसे, ताकि मसाला इसका ऊपर ले आ जाए। बस 5 मिनट के लिए इसको मैं ढक दूंगी। इसे मैं खोल के देख लेती हूँ। तो देखिए मेरा मछली जहाँ तक बन के तैयार हो गया, लेकिन 1 मिनट के लिए इसको और मैं ढक दे रही हूँ। ये थोड़ी सा और ये पानी कम हो जाए, 1 मिनट के लिए ढक। तो मेरा 1 मिनट हो गया। अब इसको खोल के देखती हूँ। देखिए मछली मेरा बन के तैयार हो गया। पानी भी ज़्यादा नहीं है, इतना तो चाहिए ही। बन के तैयार है। और यहाँ पर मैं गैस बंद कर देती हूँ। अब इसको मैं नीचे उतार लेती हूँ। गजब के मछली बन के तैयार हो गया। इतनी देखने में लग रही है टेस्टी, खाने में तो और भी जो टेस्टी लगेगी। थोड़ी सा ठंडा हो गया, अब इसको निकाल लेती हूँ प्लेट में खाने के लिए। कभी मछली बनाइए तो गर्म में ना निकालिए, थोड़ा ठंडा होने के इंतजार जरूर करिएगा, तो टूट जाता है। तो देखिए गजब की मछली बन के तैयार है। देख रहे सावरे साबुत साबुत बच्चा है, टूटा भी नहीं है। सारे साबुत बच्चा है। तरी इतना ही है, देख लीजिए, तरी भी नहीं रखी है। इस तरीक़े से बना के खाइएगा, इतना टेस्टी मछली लगे। इतना कोई ज़्यादा में तामझामी नहीं है, ज़्यादा छोटा तो है नहीं। आई में चूंचा उचा कुछ नहीं था, साफ मछली था। तो मछली मेरा बन के तैयार हो गया खाने के लिए। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल के सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार।